आज के मुख्य अतिथि हमारे बीच प्रोफेसर अभय करंदीकर जी हैं, निदेशक आईआईटी कानपुर। महोदय, आपने एमटेक और पीएचडी इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग में आईआईटी कानपुर से की। आईआईटी बॉम्बे में आपने ज्वाइन किया और विभिन्न स्तरों पर वहाँ पे अपनी सेवाएं दी। अप्रैल 2018 से आप आईआईटी कानपुर में निदेशक के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। ये हमारा परम सौभाग्य है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न फोरमों में आयोजित कार्यक्रमों में आपके व्याख्यान होते रहते हैं। हमारे बीच ऐसे बहुमुखी प्रतिभा के धनी श्री करंदीकर जी हैं। मैं हमारे युवा साथियों से विनम्र निवेदन करूंगा कि आप मन देकर श्री करंदीकर जी के वक्तव्य को सुनेंगे। मैं आमंत्रित करता हूं प्रोफेसर अभय करंदीकर जी। धन्यवाद। रामकृष्ण मिशन आश्रम कानपुर द्वारा आयोजित स्वामी विवेकानंद जी के शिकागो भाषण की 125वीं वर्षगांठ पर सम्मिलित होने में मैं अपने आप को बड़ा गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं। इसके लिए मैं स्वामी आत्मश्रद्धानंद जी का बड़ा आभार व्यक्त करता हूं। मंच पर विराजमान सभी महानुभाव, स्वामी यज्ञधनानंद जी, स्वामी सुप्रतिप्तानंद जी, श्री शरद सागर, श्री रविराज सिंह, श्री वी श्रीनिवासन, उन सभी के आप ओजस्वी भाषण अभी सुनेंगे। जैसा कि मेरे इंट्रोडक्शन में बताया गया कि मैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई भाषण दे चुका हूं, लेकिन वो सभी भाषण मेरे रिसर्च एरियाज में हैज बीन इन द वायरलेस कम्युनिकेशन। इट इज इंडीड ए प्रिविलेज फॉर मी टू स्पीक ऑन द लाइफ एंड टीचिंग्स ऑफ द स्टेचर ऑफ स्वामी विवेकानंद, हुज ग्लिम्स ऑफ शिकागो लेक्चर्स यू जस्ट हर्ड in a beautiful film which was shown here. I would just like to mention few points which I believe are relevant in today's context of the development of modern science and technology, and what is the role of students like you who are really going to be the future of our nation, and in what way we should imbibe the teachings of Swami Vivekananda, which were actually articulated almost a century ago, almost, you know, 125 years ago. जैसा कि आपने कहा होगा, देखा आज कि स्वामी जी का शिकागो का भाषण कोई एक घंटे का या दो घंटे का नहीं था, मात्र 4 मिनट का भाषण था, लेकिन उस 4 मिनट के भाषण में इतना प्रभावशाली भाषण था कि उसने एक इतिहास बना दिया। एंड इट इज इन दिस कॉन्टेक्स्ट आई विल मेक यू नो फ्यू पॉइंट्स। व्हाट इज द कनेक्शन बिटवीन द रिलीजन एंड द मॉडर्न साइंस, एंड आई थिंक दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। ऑफन वी कैन आस्क दैट रिलीजन इज सेपरेटेड फ्रॉम द मॉडर्न साइंस, and this is always a question before a scientist like us. Swamiji has said that religion indeed is a science of the metaphysical world, while the natural science, like what all of you study in school and colleges, that is a physics, chemistry or a mathematics, they all deal with the truth of the physical world, and the religion deals with the truth of the metaphysical world. While you study the books of physics, chemistry and the mathematics to unravel the truth of the physical world,
Swamiji has said that you have to look really within yourself, within your heart and mind, to unravel the truth of this metaphysical world. And the two are really intertwined in such a fashion that those sages or sadhus who are ignorant of the physical science, they are also not complete. While scientists who are ignorant of the religion are also really not complete and will not be able to impart the universal education. While, you know, the Hindu mind, if you look at the ancient Hindu mind, started by analyzing the inner world, in ancient world, we also had the Greek philosophy, which started by analyzing the external world. And it is truly in the philosophy of Vedanta and Hindu that we as Hindus and Vedantists, as Swamiji has called, conclusions of modern science and technology can live in harmony with the religions. This is only possible if we really imbibe some of the principles of the Vedanta philosophy. So, contrary to modern perceptions, the conclusions of the science and technology are in contradictions with our inner world and the religion. Actually, the Vedanta philosophy teaches us that both needs to live in harmony with each other. And it is in this context, I would like to sort of ponder upon, I would like to request all of you to ponder upon this fact. ये हमारे लिए बहुत जरूरी है कि जिस धर्म की हम बात कर रहे हैं, जिस विज्ञान की हम बात कर रहे हैं, जो जो नए प्रयोग और नए आविष्कार हो रहे हैं साइंस और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, और जिस तरीके से हम विश्व में विश्व पटल पर आगे बढ़ते जा रहे हैं, आज हम चांद के ऊपर भी पहुंच रहे हैं, तो हमको यह नहीं समझना चाहिए कि विज्ञान और टेक्नोलॉजी और धर्म दो अलग अलग चीजें हैं. दे आर नॉट यू नो टू सेपरेट थिंग्स. अनलेस वी लुक इन अवर सेल्फ, अनलेस वी हैव फेथ इन अवर सेल्फ, इन अवर ओन कॉन्शियंस एंड इन अवर ओन इनर वर्ल्ड. एंड स्वामी जी हैज सेड दैट you know, Vedanta teaches to us have faith in ourselves. If we don't have faith in ourselves, if we don't recognize our inner world, then no scientist will be able to make progress in the modern science and technology also. यदि हम हमारे ऊपर हम यदि हम अपने में ही विश्वास नहीं करते हैं, और यदि हमारा अपने ऊपर ही विश्वास नहीं है, और यदि हम अपने अंतर मन को नहीं जानते हैं, तो हम विज्ञान की प्रगति क्या कर सकते हैं? यह हमारे हाथ में है कि हम अपने अंतर मन को जाने, हम अपने में विश्वास करें, और तभी हम विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं, और हम राष्ट्र निर्माण में योगदान कर सकते हैं. आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू to sort of learn from Swamiji's teachings that believe in yourself, believe that you are strong and you are infinite, as Swamiji has said, believe in yourself. And unless you believe in yourself, aap ye bhautiki, rasayan shastra aur ganit shastra ki kitabein matra padhkar aage nahi badh sakte hain. Hame apne pe vishwas hona hai aur hame is baat mein vishwas karna hai ki hum aur swayam hum hi इस राष्ट्र को, इस समाज को और इस विश्व को आगे ले जा सकते हैं. इनफैक्ट वी नीड टू ऑल्सो रिकॉग्नाइज दैट यूनिवर्सल ब्रदरहुड, द कॉन्सेप्ट ऑफ यूनिवर्सल ब्रदरहुड, एज स्वामी जी हैज सेड, एज वॉज प्रोपाउंडेड बाय अदर रिलीजियंस, वो इज वॉज मोर एक्सक्लूसिविस्ट, वाइल अवर यूनिवर्सल ब्रदरहुड इज मोर इंक्लूसिव. एंड दैट इज द रीजन स्वामी जी ने अपने अंत में अपने भाषण में कहा था कि जो घंटा ध्वनि हुई वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन में, वो समस्त धर्मांत का तलवार या लेखनी के द्वारा होने वाले सभी उत्पीड़नों का तथा एक लक्ष्य की ओर अग्रसर होने वाले
मानवों की पारस्परिक कटुताओं का मृत्यु निनाद सिद्ध हो. दिस शुड साउंड द डेथ नेल ऑफ ऑल फैनाटिसिज्म, ऑल परसिक्यूशन विद द आइदर विद द स्वॉर्ड और विद द पेन, एंड ऑफ ऑल ऑफ अनचैरिटेबल फीलिंग्स विच एग्जिस्ट बिटवीन पर्संस. अदरवाइज दिस विल कम इन द वे ऑफ मेकिंग प्रोग्रेस इन द साइंस एंड टेक्नोलॉजी एज वेल. I would also like to tell you that it is also more important in present context. और जैसा कि बताया गया अभी स्वामी आत्मश्रद्धानंद जी द्वारा भी कि in today's world it has even more become relevant. आज के युग में ये अत्यधिक प्रासंगिक हो गया है कि universal acceptance और universal tolerance, जो कि हमारा धर्म और हमारी सभ्यता हमें सिखाती है, उसको हम और आत्मसात करें. क्योंकि इन टुडेज फिजिकल वर्ल्ड और टुडेज मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड विच इज सॉर्ट ऑफ यू नो टीचर्स अस टू बिलीव इन मटीरियलिज्म, व्हाइल वी बिलीव इन मटीरियलिज्म, इफ वी डोंट बिलीव इन आवर इनर सोल और आवर इनर वर्ल्ड एंड वी डोंट अडॉप्ट द कॉन्सेप्ट ऑफ यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस एंड टॉलरेंस, देन you know, remember the same science and technology which can take us to the moon landing can also destroy all of us through the nuclear weapons. And therefore, it is extremely important, and this can be done only in our philosophy where the modern science and technology can live in harmony with our religious practices. So therefore, I urge all upon you to imbibe the teachings of Vedanta and Hindu philosophy and the teachings of Swami Vivekananda into the modern science and technology and blend them with each other so that we can actually prosper as a nation and we can sort of also lead the world in the today's, you know, increasingly materialistic world where all of us can live in peace and harmony. Thank you very much. धन्यवाद प्रोफेसर अभय कंदकर जी.